गोलियां चलाई गई और एक गोली उसके सीने में फंस गई। अब डॉक्टरों ने कहा कि वह गोली उसके दिल और फेफड़ों के बहुत करीब थी, इसलिए उसे निकालना संभव नहीं था, तो उन्होंने उसे वहीं छोड़ दिया। वह बड़ा हुआ और उसने अपने सीने में गोली के साथ ही एक परिवार बसाया और वह गोली दशकों तक बिना किसी दर्द के उसके सीने में रही। लेकिन 85 साल की उम्र में जब वह एक कार दुर्घटना से उबर रहा था, उसने खांसी की और इतने सालों बाद वह गोली बाहर आ गई।